Hello students, today we'll see the Schmidt 3 arrangement. So what happens exactly in Schmidt 3 arrangement? We are having carboxylic acid, that is R C double bond O OH. It changes into primary amine. How they are represented? Primary amine RNH2. So what happens in Schmidt 3 arrangement? Carboxylic acid changes into primary amine is called as Schmidt 3 arrangement. So for this conversion, we are having reagent as concentrated H2SO4 and hydrazoic acid, that is N3H. So this reaction is called as Schmidt 3 arrangement. Now we'll see the mechanism of this reaction. So what happens in the mechanism of this reaction? First of all, we are having carboxylic acid in the reaction. So this carboxylic acid will donate its electron pair to the H+. Ye H+ kahan se aaya hai? This H+ came from the dissociation of H2SO4. So now what will happen? This nucleophilic center, that is electron pair of oxygen, will attack on the electrophilic center, that is H+, or C double bond O. Abhi is pe hydrogen attach hua. Is side se humare paas OH hai. Oxygen ne apne ek lone pair de di hai. Ek lone pair vese ki vese hai. Lone pair dene ke baad kya charge develop hota hai? Positive charge. So what will happen? This oxygen having positive charge, hence it will attract the electron from the carbonyl carbon towards it. Hence this carbon will now become a electrophilic center. इस केस में क्या हो रहा है? ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन पेयर खींच रहा है, तो इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, मतलब ये सेंटर इलेक्ट्रोफिलिक बन जाएगा. तो अभी हमारे पास रिएक्शन में हाइड्राजोइक एसिड. व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ हाइड्राजोइक एसिड? N3H, जिसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, वेयर वी आर हैविंग नाइट्रोजन विथ नेगेटिव चार्ज, दिस नाइट्रोजन विथ पॉजिटिव चार्ज, एंड दिस नाइट्रोजन हैविंग अ लोन पेयर. अभी यहाँ पे न्यूक्लियोफिलिक सेंटर दो है हमारे पास, वन इज दिस इलेक्ट्रॉन पेयर एंड अदर इज दिस इलेक्ट्रॉन पेयर. पर ये जो नेगेटिव चार्ज है ये रेजोनेंस में इन्वॉल्व है, इसलिए ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर है ये अटैक करने के लिए हमारे पास अवेलेबल नहीं है. तो अभी इलेक्ट्रॉन पेयर जो हमारे पास अवेलेबल है वो इस वाले नाइट्रोजन के है, वो इस कार्बोनिल कार्बन पर अटैक करने के बाद ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर है वो ऑक्सीजन पर जाके शिफ्ट हो जाएगी और हमारे पास एक नया इंटरमीडिएट बनेगा, जहाँ पे हमारे पास यहाँ पे क्या बना? OH. ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन पेयर वापस मिल गई, मतलब उसका पॉजिटिव चार्ज क्या हो गया? न्यूट्रल हो गया. इस साइड से हमारे पास कौन है? OH. एंड अभी यहाँ से कौन अटैच हुआ? N3H इन दिस वे. यहाँ पे नेगेटिव चार्ज, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, और यहाँ पे भी पॉजिटिव चार्ज आया है. तब इस केस में क्या होगा? लुक एट हियर, ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर है वो अंदर आएगी और यहाँ से OH बाहर निकलेगा, मतलब इन शॉर्ट देर इज अ लॉस ऑफ वाटर मॉलिक्यूल. क्या हुआ? लॉस ऑफ H2O. सो नाउ व्हाट्स लेफ्ट बिहाइंड? वी लेफ्ट विथ R C डबल बॉन्ड O. फ्रॉम दिस साइड वी आर हैविंग नाइट्रोजन, हियर इज अ हाइड्रोजन, हियर इज अ डबल बॉन्ड N, डबल बॉन्ड N. नाइट्रोजन पे यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज. Now what will happen? अभी sorry, यहाँ पे positive charge है और यहाँ पे negative charge है. तो अब जाके क्या होगा? ये जो negative charge है ये अंदर चलाएगा और ये electron pair nitrogen पे shift हो जाएगी. इससे हमें और एक intermediate मिलेगा, जिस intermediate में हमें क्या मिल रहा है? We are having here R C double bond O. This side we are having N H N triple bond N, this nitrogen with positive charge. So now this electron pair between nitrogen and hydrogen will shift here. At that time it will form O minus. अभी ये O minus फिर से अंदर आएगा और इस वक्त क्या बनेगा? फिर से double bond O बनेगा, तब जाके ये जो R group है वो यहाँ पे shift होगा और यहाँ से ये जो nitrogen है वो इलेक्ट्रॉन पेयर लेके बाहर निकलेगा, मतलब इस केस में हमें साइड प्रोडक्ट क्या मिल रहा है? N2 गैस.
Remember, N2 is the world's best living group. So N2 will live from the reaction, leaving behind C double bond O. उस साइड में क्या है हमारे पास डबल बॉन्ड N और यहाँ पे क्या है अभी R. This particular compound is called as isocyanate. What is the name of this compound? Isocyanate. अभी रिएक्शन में हमारे पास वाटर है. सो अभी ये जो कार्बन है ये इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट है. ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है. सो व्हाट विल हैपन? ऑक्सीजन विल डोनेट इट्स लोन पेयर टू द कार्बन एट दैट टाइम. अगेन दिस विल फॉर्म ओ माइनस. ये फिर से अंदर आएगा और ये बनेगा एन माइनस अंदर आने के बाद. तो यहाँ पे हमारे पास है ओ डबल बॉन्ड सी. यहाँ पे है एन माइनस. एन माइनस और ये वाटर का जो एच प्लस है वो बन के वो बनेगा एन एच. इस साइड है हमारे पास आर और वाटर का एच यहाँ पे ट्रांसफर करने के बाद यहाँ पे मिल रहा है हमें ओ एच. इसे बोलते हैं कार्बेमिक एसिड. व्हाट इज द नेम ऑफ दिस एसिड? कार्बेमिक एसिड. अभी ये जो कार्बेमिक एसिड है ये अनस्टेबल है. तो अभी क्या होगा इस केस में? फिर से ये बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट होगा और ये नाइट्रोजन पे शिफ्ट होने के बाद हमें क्या मिल रहा है? वी आर गेटिंग हियर CO2 एज अ साइड प्रोडक्ट ऑफ द रिएक्शन, नो डाउट. एंड व्हाट इज द मेन प्रोडक्ट ऑफ द रिएक्शन? मेन प्रोडक्ट इज RNH2, दैट इज प्राइमरी अमीन. सो वी गॉट हियर आवर फाइनल प्रोडक्ट ऑफ द रिएक्शन एंड दिस रिएक्शन इज कॉल्ड एज Schmidt 3 अरेंजमेंट. सो दैट्स ऑल अबाउट द Schmidt 3 अरेंजमेंट. थैंक यू सो मच. हैव अ नाइस टाइम. टेक केयर.